गणेश उत्सव में बारिश से होने वाली खांसी जुकाम से बचने का घरेलू नुस्खा। गणेश उत्सव में बारिश की वजह से खांसी जुकाम हो गया है, तो आज मैं बता रही हूं एक आसान घरेलू नुस्खा जिससे आप तुरंत आराम पाएंगे। 1 कप पानी में 4-5 तुलसी की पत्तियां, एक छोटा टुकड़ा अदरक और 4-5 काली मिर्च डालकर उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए तो इसे छानकर उसमें 1 चम्मच शहद मिला लें। दिन में 2 बार ये काढ़ा पीने से गला साफ होगा, खांसी जुकाम दूर होगा और इम्यूनिटी भी बढ़ेगी। तो इस गणेश उत्सव बारिश से होने वाली बीमारियों से बचने के लिए अपनाएं ये आसान घरेलू नुस्खा और रहिए हेल्दी।